सर्दी खांसी के घरेलू उपाय। नंबर 1, अदरक का रस और शहद मिलाकर दिन में 2 बार सेवन करें। ये गले की खराश और खांसी को तुरंत आराम देता है। नंबर 2, गुनगुने पानी में नमक मिलाकर दिन में 2-3 बार गरारे करें। इससे गले की सूजन कम होती है। नंबर 3, तुलसी, अदरक, दालचीनी और काली मिर्च का काढ़ा बनाकर पीने से आपकी इम्यूनिटी बढ़ेगी और सर्दी खांसी से राहत मिलेगी। नंबर 4, गर्म पानी में विक्स डालकर भाप लें। ये नाक और गले को खोलने में मदद करता है। ऐसे ही हेल्थ रिलेटेड जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब और फॉलो करना न भूलें।